इस एलजी के टॉप लोड के वॉशिंग मशीन में देख सकते हैं टर्बो ड्रम 6.5 kg है। कस्टमर का कंप्लेन ये आ रहा था कि अंदर जो है ना कपड़े में जो है धब्बे वगैरह ज़्यादा लग रहे हैं। ये देख सकते हैं अंदर कितना ज़्यादा जो है रस्टिंग लग चुका हुआ है। अब इसको जो है डीप क्लीन करेंगे। डीप क्लीन करने के लिए हमने जो है जेट पंप वगैरह सब लेकर आए हैं सर्विसिंग के लिए, और ये केमिकल भी लेकर आए हैं। जिसको डाल के पूरा जो है इसके अंदर डाल के जो है नीट एंड क्लीन करेंगे और एक एक पार्ट्स का जो है डीप क्लीन करेंगे इसमें। ये देख सकते हैं कितना गंदा है। डीप क्लीन करने के बाद भी वीडियो बनाएंगे। ये देख सकते हैं अंदर कितनी मिट्टी जमी हुई है, और ये टब के अंदर देख सकते हैं पूरा दोनों टब के जो बीच में है कितना अंदर गंदा हुआ है। इसमें देख सकते हैं पूरा। अब इसको जो है पूरा प्रॉपर्ली डीप क्लीन करेंगे। देख सकते हैं पूरा केमिकल मार दिए हैं। अब केमिकल अंदर भी लगा दिए हैं, पूरा केमिकल अंदर चला गया। पानी का प्रेशर 5 मिनट 10 मिनट रहने देंगे, उसके बाद प्रेशर मारेंगे। नीट एंड क्लीन साफ हो जाएगा पूरा मशीन कम्प्लीटली। वे देख सकते हैं, ये आपको लाइव यहाँ बाहर करके दिखाता हूँ मैं। इसको पहले जो ढीला कर लेंगे। पानी से पूरा गीला करके अभी वापस केमिकल मारेंगे। अब एक केमिकल लगाएंगे। केमिकल इसमें भी मारेंगे। अभी देख सकते हैं खाली केमिकल का कमाल देखिए। ये खाली हल्का सा ब्रश घिसेंगे और ये पूरा साफ हो जाएगा। और अंदर का जो रहता है टब के अंदर वो पानी का प्रेशर जैसे ही मारेंगे पूरा नीट एंड क्लीन साफ हो जाएगा। देख सकते हैं लाइटली खाली ब्रश घुमाया और ये साफ हो गया। देख सकते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं पूरा पहले कैसा गंदा था, अभी देख सकते हैं चमचमाता नया हो गया पूरा। दोनों साइड से देख सकते हैं एक भी गंदगी अंदर रहा नहीं, पूरा साफ हो गया। केमिकल डालने का ये फ़ायदा रहता है। अब ये देख सकते हैं एलजी का जो है फाइनल पूरा नीट एंड क्लीन होके हो गया मशीन। देख सकते हैं आप पूरा एकदम चमचमाता नया जैसा, जो आपको पहले वीडियो में दिखाया था। जितना हो सकता है उतना हम निकालने का कोशिश करते हैं। पूरा नीट एंड क्लीन जो है क्लीन हो गया। आप देख सकते हैं इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा था कपड़े में धब्बे लगने का, वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है। पूरा केमिकल डाल के हमने साफ़ सफाई इसका कंप्लीट कर दिया। अब इसको फिटिंग कर देते हैं। एलजी का जो था 6.5 kg का, आप देख सकते हैं पूरा मशीन जो है कंप्लीट चालू हो गया। पानी भी भर रहा है और ये मशीन जो है कंप्लीट हमने नीट एंड क्लीन कर दिया। देख सकते हैं पूरा साफ़ सफाई कंप्लीट हो गया। अब इसको सादा पानी से चला के जो है कस्टमर अपना अंदर मान लो थोड़ा बहुत जो गंदगी बैठा हो वो निकल जाएगा। अब ये काम कंप्लीट हुआ। अब कस्टमर से पूछ लेते हैं कि आंटी जी हैं, इनके सामने ही हमने सामने आए थे बनाने आरजेडी में ही सचिन में। सामने एक वॉशिंग मशीन बनाने आए थे, तो उन्होंने सामने मुझे बनाते हुए वॉशिंग मशीन देखा, तो इन्होंने संपर्क किया हमसे और हम यहाँ पे आए और इनका जो है केमिकल वॉशिंग जो होता है पूरे टब क्लीन वो कंप्लीट करके दिया। अब उनसे पूछ लेते हैं उनको कैसा लगा। आंटी जी आपको काम कैसा लगा मेरा? बहुत सरस। 12 વર્ષનું આ મારું જૂનું મશીન છે, એને પહેલી વાર ધોવામાં આવ્યું। હા, અને અમે કોઈની પાસે બતાવડાવ્યું બી નહીં, પહેલી વાર તમારી પાસે જ દોડાવડાવ્યું છે। અને કામ બહુ સરસ, એટલે બહુ સરસ। કામના બાબતમાં કોઈ ખામી નથી। મારી નજરની સામે એમણે ધોયું અને બધું પૂર્ણ સાફ કર્યો। બતાવવાનું ને કહેવાની કોઈ જરૂર પડી નથી। અને એનું કામ બાબતમાં શબ્દોમાં કંઈ નહીં કહેવાય, એના डायरेक्ट अनुभव करे तो आइडिया। अभी आंटी जी गुजराती हैं, उन्होंने गुजराती में बोला, ये बोला कि काम जो है मेरे नज़रों के सामने किया, बहुत अच्छा काम किया। उसके लिए उनके पास कोई शब्द नहीं है।
उसके लिए मैं तहे दिल से आंटी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। धन्यवाद आंटी। और काम अच्छा लगा, और किसी का भी कुछ काम रहे तो आप रेफरेंस करिएगा, हम आ जाएंगे घर पे डोर सर्विस देने के लिए। चलिए धन्यवाद।